मेरे चैनल में आपका स्वागत है। हम बात करने वाले हैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की, जो 13 मार्च को जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का टाइपिंग का टेस्ट हुआ था। उसमें मैं आपको बता दूं कि कल की डेट में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का टाइपिंग का टेस्ट हुआ था, जिसमें 30 मिनट की टाइपिंग हुई थी। ये आपकी चॉइस थी कि या तो आप इंग्लिश करें या पर हिंदी करें, है ना। और पिछली बार जो टाइपिंग हुई थी वो 10 मिनट की हुई थी, हिंदी या इंग्लिश की दोनों में से एक करनी थी। लेकिन अब की बार यूनिवर्सिटी द्वारा 30 मिनट की टाइपिंग कराई है। 30 मिनट से टाइपिंग स्पीड में बहुत फ़र्क पड़ जाता है। जिनकी पहले 10 मिनट में ज़्यादा स्पीड निकल रही थी, अब वही स्पीड 30 मिनट में करने पर कम निकलेगी। टाइम का ड्यूरेशन बहुत अधिक था। टाइम का ड्यूरेशन अधिक होने के कारण जो कैंडिडेट हैं वो 30 मिनट तक करने में उनकी उंगलियां भी थकने लगी होंगी। बाद में टाइपिंग करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन जो पहले से ही प्रैक्टिस कर रहे हैं उनके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसका रिज़ल्ट आपको जल्द से जल्द आने की संभावना है। हो सकता है मार्च के लास्ट तक इसका रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो जिनके द्वारा टाइपिंग की गई है वो एक्यूरेसी और स्पीड दोनों को ध्यान में रखते हुए उसका रिजल्ट तैयार किया जाएगा, है ना। उसी हिसाब से नंबर दिए जाएंगे। और जिनकी टाइपिंग जो 5 मिनट पहले 5 मिनट की स्पीड से टाइपिंग करते थे, 10 की करते थे, उनकी 30 आ रही थी। लेकिन अब जो 30 मिनट की टाइपिंग इलाहाबाद यूनिवर्सिटी द्वारा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की मांगी गई है, अब वही 30 मिनट की मांगी गई है, जिससे कि वो टाइपिंग स्पीड और कम हो जाएगी। हाँ दोस्तों, वो इसलिए किया है क्योंकि 8 गुना कैंडिडेट बुलाए गए हैं और उन यूनिवर्सिटी के द्वारा वही कैंडिडेट लिए जाएंगे जिनकी टाइपिंग स्पीड अच्छी हो और एक्यूरेसी अच्छी हो। उसी के हिसाब से नंबर मिलेगा और फाइनल मेरिट बनाकर उनका मार्च के लास्ट तक रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो कैंडिडेट आप तैयार रहें मार्च के लास्ट तक रिजल्ट देखने के लिए। और जिनका रिजल्ट पॉजिटिव आता है उनके लिए धन्यवाद। और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट एवं अदर पोस्टों की फास्ट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें, जिससे कि हम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से संबंधित सूचना एवं अन्य डिपार्टमेंट के एग्ज़ाम रिज़ल्ट एवं उनके बारे की सूचना हम आपको जल्दी उपलब्ध करा सकें। ठीक है दोस्तों, अभी फ़िलहाल यही सूचना थी। और जैसे ही आपको रिज़ल्ट या वेबसाइट का रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा तो हम उसकी भी सूचना आपको जल्द से जल्द करा देंगे। ठीक है, नमस्कार दोस्तों। आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, और हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाएं और आपको सीख से सीख जागरूक करें। ठीक है, नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।